हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है अजय कुमार चौहान और दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपके पास जो सोल्डरिंग आयरन होता है, ये देखिए, जो आपके पास 15-20 वाट का सोल्डरिंग आयरन होता है, इसकी जो हमारी ये नोब होती है ये ख़राब हो जाती है। दोस्तों ये बीट जो होती है ख़राब हो जाती है और इसे हम कैसे बदल सकते हैं। तो दोस्तों इसे बदलने के लिए हमें करना क्या होगा। सबसे पहले ये देखिए, आपको ये मिलती कहाँ से मैं आपको ये बता देता हूँ। दोस्तों इसे आपको अगर लेना है तो आप अपने लोकल दुकान में जा सकते हैं। यह आपको लोकल दुकान में मिल जाएगा। तो दोस्तों अगर आपको इसे चाहिए तो आप लोकल दुकान में से ले सकते हैं। ये केवल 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 15 से 20 रुपये का मिल जाएगा। तो दोस्तों इसकी मैं आपको बता देता हूँ कि ये जो सोल्डरिंग आयरन है इसे निकालना कैसे होता है। तो दोस्तों आप ये देखिए, इसमें यहाँ पर एक छल्ला दिखाई दे रहा होगा आपको। ये देखिए, इसमें यहाँ पर छल्ला दिखाई दे रहा है। इस छल्ले को हम क्या करते हैं, इसे ऊपर की ओर घुमा घुमा कर निकाल लेते हैं। हल्के हाथ से निकालना है, अगर आपका एलिमेंट वरना ख़राब भी हो सकता है। ये देखिए, ये हमारी बीट निकल चुकी है। ये देखिए, अभी हमारी ख़राब तो नहीं हुई है, लेकिन मैं आपको इसे बदलना दिखा रहा हूँ। मैं दूसरी लेकर आया हूँ, इसे हमें लगा देनी है। तो दोस्तों अब मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, ये दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये हमारी नई बीड है, इसे हमें लगाना है। तो इसे देखिए कितनी शाइनिंग सी आ रही है इसमें, और इसकी बारीक नोक है। इससे आप बारीक टाँके भी लगा सकते हैं। तो दोस्तों इसे हमें लगाना कैसे है, ये देखिए, आप इसे यहाँ पर लगाएं और यहाँ लगा दें। ऐसे लगा करके इसे अंदर लगा दें, इसे यहाँ पर। तो दोस्तों ये देखिए, हमारा सोल्डरिंग आयरन बिल्कुल कंप्लीट हो चुका है और नया भी लग रहा है। इसे आप हीट करके सोल्डिंग कर सकते हो और दोस्तों इससे आप बहुत लाभ उठा सकते हो, क्योंकि आपकी यह घिस जाती है और आपका आयरन बेकार पड़ा होता है। आपका इस तरह से आयरन बेकार भी नहीं पड़ा होगा और आपका ये काम भी करता रहेगा। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर आप मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साइड में रखा हुआ बेल आइकन उसे दबा दें और मेरी वीडियो लाइक करें, शेयर करें। दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में।